हेलो एवरीवन, मेरा नाम है विक्की और आप देख रहे हैं एक्टिफायर यूट्यूब चैनल। तो भाई आज की इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताने वाला हूं भाई, काफ़ी पर्सन के मुझे डीएम्स और कमेंट्स आ रहे थे, काफ़ी पर्सन के मुझे मैसेज आ रहे हैं, काफ़ी पर्सन मुझे इंस्टाग्राम पर एक प्रॉब्लम बता रहे हैं, काफ़ी पर्सन ये कह रहे हैं भाई जैसे ही हम अपनी रील्स वीडियो बना करके इंस्टाग्राम पर अपलोड करते थे, अपलोड करने के बाद में हम जो म्यूज़िक अपनी इंस्टाग्राम रील्स वीडियो में लगाते थे वो म्यूज़िक जो है कुछ टाइम के लिए तो चलता है, लेकिन कुछ टाइम बाद वो म्यूज़िक जो है वहाँ से ऑटोमेटिक ही रिमूव हो जाता है, हट जाता है। इंस्टाग्राम उसको क्या करता है क्या नहीं करता है, वहाँ से जो है रिमूव हो जाता है, हट जाता है। तो हम उस म्यूज़िक को फिर से ऐड कैसे करें या फिर हम उसको चेंज कैसे करें। काफ़ी पर्सन के मुझे यही डीएम्स और कमेंट्स आ रहे थे भाई हम अपनी इंस्टाग्राम की रील्स वीडियो में म्यूज़िक को रिप्लेस कैसे करें, उसको चेंज कैसे करें। दोस्तों आज के इस वीडियो के अंदर आपका भाई आपको बताने वाला, अगर वीडियो पर आप नए हो तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर ले ताकि आने वाली मेरी इस वीडियो की अपडेट आपको मिलती रहे। चलिए दोस्तों करते हैं वीडियो को स्टार्ट। देखिए भाई जो काफ़ी पर्सन की प्रॉब्लम आ रही है वो ये आ रही है, जैसे वे अपने इंस्टाग्राम पर रील्स वीडियो बना करके अपलोड कर देते हैं, अपलोड करने के बाद में जो वे म्यूज़िक अपनी प्रोफाइल या फिर अपने पोस्ट में या अपनी रील्स में लगाते हैं तो वहाँ पर वो म्यूज़िक कुछ समय बाद में गायब हो जाता है, रिमूव हो जाता है, हट जाता है। तो उसको वापस से चेंज कैसे करें। देखिए दोस्तों सबसे पहले आपको करना क्या होगा, इंस्टाग्राम को ओपन करना है। ओपन करने के बाद में आपको नीचे दी गई अपनी प्रोफाइल पर क्लिक करना है। जब आप अपनी प्रोफाइल पर क्लिक कर दोगे तो आपकी काफ़ी सारी पोस्ट यहाँ पर आ जाएगी। अब उस पोस्ट पर आ जाना है जिस पोस्ट पर आपका म्यूज़िक गायब हो चुका है, यानी कि रिमूव हो चुका है, हट चुका है। आने के बाद में आपको करना क्या है, सिंपली ऊपर कॉर्नर में 3 लाइन पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद में आपके सामने कुछ इस तरीके से इंटरफेस खुलकर आएगा। दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं नीचे एक एडिट का ऑप्शन देखने को मिल रहा है, तो सिंपली एडिट वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद में आपके सामने कुछ इस तरीके से इंटरफेस खुलकर आएगा। अब दोस्तों साथ ही साथ देख सकते हैं यहाँ पर जो है ऑप्शन आपको देखने को नहीं मिल रहा है। काफ़ी पर्सन को ऑप्शन मिल रहा था, काफ़ी को नहीं मिल रहा है। तो सिंपली दोस्तों करना क्या है, आपको अपनी रील्स पर क्लिक करना है। जब आप क्लिक कर दोगे तो आपके सामने कुछ इस तरीके से इंटरफेस आएगा, जहाँ पर आपको नीचे 3 डॉट शेयर का ऑप्शन, कमेंट का ऑप्शन, लाइक का ऑप्शन देखने को मिलेगा। तो सिंपली 3 डॉट पर क्लिक करना है। 3 डॉट पर क्लिक करने के बाद में आपके सामने कुछ इस तरीके से इंटरफेस खुलकर आएगा। वहाँ पर आपको मैनेज पर क्लिक करना है। देख सकते हैं आप रील्स का ऑप्शन भी है और फर्स्ट नंबर पर भी है, तो उस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद में आपको यहाँ पर फर्स्ट नंबर पर ही एडिट के ऑप्शन पर क्लिक करना है। जैसे आप यहाँ पर क्लिक कर दोगे तो दोस्तों आप देख सकते हैं आपको यहाँ पर अभी तक भी वो ऑप्शन अवेलेबल नहीं हुआ है। तो आपको करना क्या होगा, आपको यहाँ से बैक आना है। बैक आने के बाद में जाना है अपने मोबाइल के प्ले स्टोर पर। प्ले स्टोर पर जा कर के यहाँ पर सर्च करना है आपको इंस्टाग्राम। जैसे आप सर्च कर दोगे तो आपकी जो एप्लीकेशन आएगी, इस एप्लीकेशन को आपको अपडेट कर लेना है। अपडेट करने के बाद में यहाँ पर आपको 101% आपकी इंस्टाग्राम के अंदर रिप्लेस म्यूज़िक का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। तो आई होप ये वीडियो आपको मेरी पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। मेरे चैनल पर नए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आने वाली मेरी इस वीडियो की अपडेट आपको मिलती रहे।